हेलो गाइस, व्हाट डूइंग टुडे एवरीबॉडी। अगर आप कॉमेडी वीडियो या ब्लॉग वीडियो बनाते हो तो वीडियो को पॉपुलर कैसे करें। वीडियो को पॉपुलर करने के लिए आपको जरूरत होती है मीम्स की। अच्छा, हमको सिखा रिया है। जो नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट है, जिससे आपका वीडियो वायरल हो जाए। समझ रहे हो? मैं बताऊंगा कि मीम्स साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें। तो चलिए और देखिए कि मीम साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कैसे करते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले जाना है क्रोम ब्राउज़र में। आप गूगल में भी जा सकते हैं, हम चलते हैं क्रोम में। क्रोम में आने के बाद हमको सर्च बॉक्स में सर्च करना है। आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है मीम्स डाउनलोड। मीम्स डाउनलोड पर सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट वेबसाइट दिख जो बहुत ही फनी मीम्स है। तो इस तरह से आप देख कर डाउनलोड करें, जिससे आपकी वीडियो वायरल हो सकती है। अगर और कॉमेडी वीडियो फनी हो जाएगा। सबसे पहले मैं एक आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। आपको सब सिंपली क्लिक करना है डाउनलोड ऑप्शन के ऊपर। उसके बाद क्लिक करने के बाद आप चला कर देख ले सब ठीक है। उसके बाद आपको क्लिक कर नीचे आकर देखना है डाउनलोड फॉर आईफोन और डाउनलोड। अगर आपका एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड पर क्लिक करें, और जिसका आईफोन है वो डाउनलोड फॉर आईफोन पर क्लिक करें। सो मैं क्लिक करता हूँ डाउनलोड फॉर आईफोन। तो इस तरह के आपके सामने इंटरफेस आ जाएंगे। इसे सेकेंड को ख़त्म होने के बाद आपको क्लिक हेयर पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको नीचे दिख रहा होगा डाउनलोड, उस पर क्लिक करें। और ये जो है कि डाउनलोड होकर आपके फाइल में ओपन हो जाएगा। वहाँ से आप जिस चीज़ में आप वीडियो को एडिटिंग करते हैं उस ऐप में जाकर आप जो है कि इसे इनपुट कर मीम्स को लगा सकते हैं। तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन।